हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे आज की इस नए वीडियो में। तो दोस्तों यार, अभी हम थोड़े दिन पहले ही एक आरसी कार बाई की थी 3D लाइट वाली, जिसमें बल्ब घूमता है, ठीक है ना। आपने देखा ही होगा पिछले वीडियोस में। तो वैसे यार उस कार में क्या है कि हमें एक अजीब सा साउंड सुनाई पड़ता है, ठीक है ना, जो कि मतलब अजीब से लगता है। तो अपन क्या करेंगे कि आज उस कार को खोलेंगे और उसको खोल के अंदर का उसका जो इंटीरियर है उसके बारे में भी आपको बताएंगे, फीचर्स के बारे में बताएंगे कि वो कैसे क्या वर्क करता है। और उसमें क्या है कि हम जो वो आवाज़ है उसे हम बंद करने वाले हैं। तो सिंपली हम क्या है कि उसका जो स्पीकर है उसका हम वायर को हम कट कर देंगे, ठीक है। तो हम चलते हैं और उसको खोलते हैं, ठीक है। खोलते हैं, उसके बाद में आपको बताएंगे कि उसके अंदर हमें क्या क्या मिलता है, ठीक है, कैसे क्या वर्क करती है वो। ये वाली वो कार है, ठीक है ना। ये अभी हम थोड़े दिन पहले ली थी इसको, ये है, ठीक है। तो ये क्या है कि इसमें अजीब सा एक साउंड सुनाई पड़ता है, जो कि मैं आपको सुना के भी बताता हूँ, ठीक है। तो इसमें हम अभी सेल वगैरह डालेंगे और आपको सुना कर भी दिखाएंगे कि कैसा इसमें साउंड सुनाई पड़ता है, ठीक है। जिसने पिछला वीडियोस को नहीं देखा है वो उनको पता चल जाएगा। तो अभी इसको हम खोलेंगे भी सही और आपको बताएंगे कि ये कैसे क्या वर्क करती है, ठीक है। तो चलिए फिर हम इसे खोलते हैं। तो गाइस अभी इसका जो पीछे का ढक्कन है उसे खोलते हैं, ठीक है ना। उसके बाद में ये सेल इसमें डालते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने इसमें ये सेल वगैरह डाल दिए। अभी इसको ऑन करते हैं और इसका साउंड आपको सुनाते हैं, ठीक है ना दोस्तों। तो देखा दोस्तों, इस तरीके का इसका साउंड है, जो कि मैंने आपको बोला था कि एक अजीब सा साउंड सुनाई देता है। तो ये है इसका साउंड। तो गाइस अभी हमने इसके सारे के सारे पेच वगैरह खोल दिए, ठीक है ना। अभी इसको खोलते हैं और इसका अंदर का जो भी इंटीरियर है आपको दिखाते हैं और इसके बारे में आपको बताते भी है, ठीक है ना। तो अभी इसको एक बार वापस से ऑन करते हैं और देखते हैं कि ये काम कैसे करती है, ठीक है ना। तो अभी ये सेल वगैरह इसमें वापस डालते हैं, उसके बाद में देखते हैं चला के कि ये वर्क कैसे करती है, ठीक है। एक बार इसका जो देखते हैं कि ये कैसे वर्क करती है, इसका बल्ब वगैरह कैसे घूमता है, ठीक है। तो एक बार इसमें सेल डाल दिए, अभी इसको ऑन करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो गाइस, आपने नोटिस किया तो यहाँ पे इसका जो बल्ब है अभी घूम नहीं रहा है। तो क्या है कि इसके जो अंदर की आप देख सकते हो, अभी आपको बंद करके बताता हूँ। तो गाइस यार इसमें है क्या सिस्टम कि यहाँ पे जो ये चक्रिया वगैरह लगी हुई है ये घूमती है, इसके द्वारा ये बल्ब घूमता है, ठीक है ना। और इसमें जो लाइट लगी हुई है वो यहाँ पे इस मोटर के थ्रू जो है ये चक्रिया घूमती है। इसके बाद में ये बल्ब इस चक्रियों के द्वारा घूमता है, ठीक है ना। और फिर जो इसमें जो ये ग्लास लगा हुआ है, इसमें से जो लाइट है वो रिफ्लेक्ट होके और काफ़ी सारी लाइट्स दिखाई देती है। तो अभी इस स्पीकर को हम निकाल लिए है और इसका जो है तार हम यहाँ पे वायर हम तोड़ देते हैं, ठीक है ना। तो अभी हमके पास छुड़ाने का कोई औजार नहीं है, तो हमने इसका वायर तोड़ दिया है। और अभी आप देख सकते हो हमें कोई भी आवाज़ सुनाई नहीं दे रही है, ठीक है ना। तो हमारी जो मेन काम था वो हमारा हो चुका है और आपको इसके अंदर का भी हमने दिखा दिया। कुछ इस तरीके का इसका इंटीरियर है, ठीक है ना। अभी इसको वापस हम पैक करते हैं, ठीक है ना, पेच वगैरह लगाते हैं, उसके बाद में आपसे मिलते हैं। तो गाइस यार इसे एक बार फिर से चला के देखते हैं, ठीक है ना। तो सब कुछ सही से वर्क कर रहा है, अभी आप देख सकते हो। तो गाइस यार ये है हमारी कार, जो कि आपको अंदर से और बाहर से इसके फीचर्स वगैरह सब कुछ मैंने आपको बता दिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करो, और अगर आप इस आरसी कार को बाय करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूँगा, वहाँ से आप इसको बाय भी कर सकते हैं, ठीक है ना। तो अभी हम क्या करते हैं, इसका ढक्कन वगैरह लगाते हैं और इसे बंद करते हैं, ठीक है। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।